हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक। मैं हूं संजय और आप देख रहे हैं फैमिली हेल्थ केयर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं खांसी को लेकर के। बहुत ही पुराना अगर खांसी है आपका, चाहे कितना भी पुराना हो, क्योंकि बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि इतने साल से खांसी है, माँ को इतने साल से खांसी है, पिताजी को इतने साल से खांसी है, तो इस पर प्लीज वीडियो बना दीजिए। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग इसी के बारे में चर्चा करेंगे। चाहे वो खांसी कितनी भी पुरानी हो, 100% जो है हम खांसी से निजात पाने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। तो अगर आप इस टाइप की किसी भी प्रॉब्लम से परेशान हैं या फिर आपकी फैमिली में कोई परेशान है, तो प्लीज इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। इस वीडियो के अंदर हम लोग सारी चीजों को कवर करेंगे, यानी कि घरेलू उपाय से लेकर के और आयुर्वेद मेडिसिन तक कवर करने वाले हैं। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोज लेकर के आने वाला हूं जो आपके हेल्थ से रिलेटेड होगी, जो आपके जीवन को बिल्कुल सुखमय और खुशहाल बनाने में मदद करेगी। तो चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं अपने मेन टॉपिक पर। तो टॉपिक ये है खांसी का होना। खांसी को एक्चुअली लोग नजरअंदाज करते रहते हैं कि अब सही हो जाएगा, तब सही हो जाएगा, लेकिन खांसी को कभी भी आप जो है लंबे समय तक ना झेलें। इसका समय रहते इलाज करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, नहीं तो आगे चल करके ये बहुत बड़ा रूप ले लेता है। इससे फेफड़े आपके खराब हो जाते हैं, फेफड़े कमजोर हो जाते हैं, जिसकी वजह से आगे चल करके टीबी वगैरह की शिकायत हो जाती है। तो इसीलिए टाइम से इसका केयर करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जब भी कभी भी 2-4 दिन से ज्यादा खांसी तो आपको इमीडिएट सीरियस हो जाना चाहिए इलाज को लेकर के, नहीं तो आगे चल करके बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी। तो अब हम यहाँ पर बात करते हैं उपाय को लेकर के। सबसे पहले हम बात करेंगे योग प्राणायाम में आपको क्या करना है, और उसके बाद हम बात करेंगे घरेलू उपाय में, उसके बाद हम बात करेंगे आयुर्वेद मेडिसिन आपको कौन सा लेना है। तो इसके अंदर योग प्राणायाम में अगर हम बात करें तो आपको करना है भस्त्रिका। भस्त्रिका प्राणायाम आपको बहुत ही ज्यादा जरूरी है, और बिल्कुल आराम आराम से, आपको खींच करके नहीं करना है ज्यादा, नहीं तो आपकी सांसें फूलने लगेगी, दम सा निकलने लग जाएगा। आपको बहुत ही आराम आराम से करना है भस्त्रिका और कपालभाति, अनुलोम विलोम। ये 3 प्राणायाम आपको करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। इससे बिल्कुल जड़ से निजात मिलेगा। स्टार्टिंग में प्रॉब्लम होगी अगर जिनको खांसी ज्यादा है, लेकिन आप धीरे धीरे आराम आराम से करें। भले ही नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन पूरी की पूरी कोशिश करें कि आप इसको आराम आराम से करते हुए कम से कम 15 मिनट से आधे घंटे तक आप इसको कर पाएं। तो इसके अंदर बहुत ही ज्यादा राहत मिलेगी। और जिनको नहीं भी है, अगर ये सारा करते रहते हैं तो खांसी वगैरह जैसे प्रॉब्लम आती ही नहीं है। तो आपको ये प्राणायाम आपको करना चाहिए। उसके बाद घरेलू उपाय के अंदर हम बात करेंगे। एक्चुअली जितने भी उपाय हैं ये परम पूज्य राजीव दीक्षित जी ने बताया हुआ है, और इन सारे उपाय को हम लोगों ने हजारों अपने औषधालय में आए हुए मरीजों पर इस्तेमाल किया है, जिसका 101% परिणाम मिला है। तो इनमें से एक्चुअली कई सारे उपाय बताने वाला हूं, उनमें से कोई भी उपाय कर सकते हैं। अगर एक उपाय सेट नहीं करता है, आपको सूट नहीं करता है, तो आप दूसरा उपाय कर लीजिए। तो घरेलू उपाय में बहुत सारे उपाय पर हम बात करने वाले हैं। उसके बाद हम बात करेंगे आयुर्वेद मेडिसिन पर। तो सबसे पहला उपाय तो यह है कि जब भी खांसी काफी पुराना हो, तो आप डेली शाम के दूध में आप हल्दी पका करके पीना स्टार्ट कर दीजिए। ये एक्चुअली सारे के सारे इन्फेक्शंस को दूर करता है। तो हल्दी बहुत ही जबरदस्त परिणाम दिखाता है इसके अंदर। उसके बाद जो है हल्दी, शहद और अदरक का रस, ये तीनों ही आधे आधे चम्मच ले लीजिए और इनको मिला करके आप जो है आप इसको चाटिए। आप इसको तीनों टाइम चाट सकते हैं, सुबह सुबह टाइम खाली पेट में, और ये ज्यादा आपको फायदा देगा। ये एक्चुअली बहुत ही ज्यादा खांसी अगर है तो आपको तुरंत राहत देने का काम करेगा और धीरे धीरे इसको जो है जड़ से खत्म करेगा। उसके बाद जो है अनार के जूस को आप गर्म करके पीजिए। ठंडा नहीं पीना है, ठंडा पिएंगे तो आपकी खांसी को बढ़ाएगा। आप इसको थोड़ा सा गर्म करके यानी गुनगुना करके पीजिए, तो इसके अंदर जबरदस्त राहत मिलता है। और उसके बाद जो है अमरूद को आप जो है गर्म करके, यानी कि उसको सेक करके, जब वो काफी गर्म हो जाए, फिर थोड़ा नॉर्मल होने के बाद आप उसको खाएं। अगर कभी भी खांसी में अगर आप अमरूद खाते हैं ठंडा, तो आपकी खांसी को बढ़ा देगा। लेकिन वहीं पर अगर आप उसको गैस पर सेक करके या फिर आग पर सेक करके आप उसको पूरा गर्म कर लेते हैं, भून लेते हैं, और उसके बाद आप इसका सेवन करते हैं थोड़ा ठंडा होने के बाद, तो ये खांसी को बिल्कुल जड़ से खत्म करने में मदद करता है। और उसके बाद जो है अदरक और तुलसी का रस आधा आधा चम्मच गर्म करके और उसके अंदर शहद मिला करके आप इसका सेवन कर सकते हैं दिन में 3 टाइम। सुबह खाली पेट इसका असर बहुत ही जबरदस्त देखा जाता है। कभी भी शहद को मिलाकर के आप कोई चीज गर्म नहीं करेंगे। गर्म करने के बाद, निकाल लेने के बाद जब हल्का गुनगुना रह जाए तो उसमें शहद मिला करके आप उसको चाट सकते हैं। बहुत ही जबरदस्त इसका इफेक्ट देखने को मिलता है खांसी में। और अगर खांसते खांसते आपके गले में इंफेक्शन हो गया है, गले में दर्द होने लगा है, गले में सूजन होने लगा है, तो उसके लिए आप क्या करें कि रात का जो दूध पीते हैं उसके अंदर हल्दी तो डालिए,
1/4 चम्मच डालना है। ये ध्यान रखें, कभी भी हल्दी आप लेंगे चाहे किसी भी रोग के लिए तो चम्मच का चौथाई भाग लेना है, यानी कि 1/4 चम्मच आपको लेना है और वो दूध में 1 गिलास दूध में डाल करके और उसी के अंदर 1 चम्मच गाय का घी आप मिलाइए और उसको पकाइए और पकाने के बाद आप उसका सेवन कीजिए तो गले की जितनी भी प्रॉब्लम है खांसी की वजह से उसके अंदर आपको राहत मिल जाएगा। उसके बाद जिनको बहुत ही खतरनाक खांसी है, यानी कि खांसते खांसते उल्टियां कर देते हैं, बहुत ही ज्यादा खतरनाक खांसी है, उनको क्या करना है, अदरक का रस आधा चम्मच और पान का रस, पान का जो पत्ता होता है, देसी पान जो बिल्कुल भी डार्क होता है, बिल्कुल डार्क ग्रीन होता है, वो वाला पत्ता आपको लेना है और उसको निचोड़ करके उसका रस आधा चम्मच निकाल लीजिए और आधा चम्मच अदरक का रस और हल्का गुनगुना कर लीजिए पहले और उसके बाद जो है उसके अंदर आधा चम्मच शहद मिला करके आप उसका सेवन कीजिए दिन में 3 टाइम। आप देखेंगे कितनी भी खतरनाक खांसी है, इससे बिल्कुल बहुत जल्द राहत मिलने वाली है आपको। तो आप ये वाला प्रयोग कर सकते हैं जिनको बहुत ही ज्यादा खतरनाक खांसी है। उसके बाद गले में इंफेक्शन है, बहुत ही ज्यादा इंफेक्शन है, गले के अंदर सूजन आ गया है, कुछ भी निगला नहीं जा रहा है, अपना थूक भी नहीं निगला जा रहा है, या फिर बच्चों का टॉन्सिल बढ़ गया है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ गई है, गले के माध्यम से कुछ भी आप अंदर नहीं ले पा रहे हैं, तो उसके अंदर एक ही खुराक में आपको आराम मिलता है। ये बिल्कुल प्रैक्टिकल करके देखा गया है। आपको क्या करना है कि आधा चम्मच जो है हल्दी लेना है, आधे चम्मच हल्दी को चम्मच में रखिए और डायरेक्ट ले जाकर के गले में डाल लीजिए, गले में डाल करके मुंह बंद कर लीजिए और उसके बाद जो है आप रुके रहिए, वो धीरे धीरे लार के साथ अंदर जाएगा। उसके बाद आपको 1 घंटे तक कोई भी पानी वगैरह नहीं पीना है। जितने भी मैंने ये नुस्खा बताया, ये कोई भी नुस्खा आपको यूज करने के बाद कम से कम 1 घंटे तक कोई भी चीज नहीं लेना है, ना पानी पीना है, ना कुछ भी खाना है। उसके बाद इसका जो है आपको रिजल्ट बेहतर मिलेगा। तो अगर ज्यादा इंफेक्शन है तो आप ये हल्दी गले में डालने वाला जो है प्रयोग कर लीजिए। ये आपको एक ही खुराक से आराम मिल जाएगा और 2 खुराक में आपको 100% आपको जो है रिलीफ मिल जाएगा। तो आप ये वाला प्रयोग कर सकते हैं। तो ये आपने देखा सारा का सारा घरेलू उपाय, अगर ये आप करते हैं तो बिल्कुल 100% खांसी जड़ से खत्म होगी। लेकिन अगर इससे सही नहीं होता है या फिर इसके साथ चाहते हैं कि कोई भी आयुर्वेद मेडिसिन भी आप ले या फिर इनको नहीं कर सकते, आपके पास समय नहीं है, तो आप आयुर्वेद मेडिसिन भी ले सकते हैं। आयुर्वेद मेडिसिन की अगर हम बात करें तो जो आप हल्दी वाला दूध रात को पीना है, एक्चुअली किसी को भी जिसको भी इस टाइप की प्रॉब्लम आ गई है, सर्दी जुकाम थकान या फिर खांसी वगैरह की प्रॉब्लम है, तो रात के दूध के साथ उनको हल्दी उबाल करके पीना चाहिए। ये बहुत ही जबरदस्त इफेक्ट दिखाता है। जो रात का दूध में जो हल्दी उबाले हैं उसी के अंदर 1 से 2 बूंद आप शिलाजीत जो है डाल करके आप उसको पीजिए, बहुत जबरदस्त राहत दिखाता है और बहुत जल्द से जल्द जो है आपकी खांसी दूर होती है। उसके बाद गिलोय घनवटी लेकर के आइए। गिलोय घनवटी का 2-2 गोली सुबह शाम खाने के बाद और स्वसारी प्रवाही सिरप आता है पतंजलि का, आप वो लेकर के आइए। इसको भी जो है 2-2 चम्मच खाने के बाद आप 2 टाइम इसको लेते रहिए। आप देखेंगे कि बिल्कुल जड़ से आपकी खांसी खत्म हो गई है, चाहे वो कितने साल भी पुराना हो, चाहे कितना भी पुराना हो। तो ये आप प्रयोग कर सकते हैं। और उसके बाद खांसते खांसते आपका दम सा निकल रहा है, बिल्कुल राहत नहीं मिल रही है, तो उस कंडीशन में तुरंत राहत के लिए आप जो है कंठामृत वटी आती है पतंजलि का, जो बहुत ही जबरदस्त इफेक्टिव है, यानी कि खांसी आपकी रुक नहीं रही है, तो आप कंठामृत वटी लेकर के आएं और उसका 1 टैबलेट मुंह में रख करके आपको चूसना है। जब आप चूसेंगे तो आपके गले वगैरह में ठंडक महसूस होगी और जो भी इंफेक्शन है वो कम होगा और खांसी में तुरंत का तुरंत आपको राहत मिलेगा। तो आप इसका सेवन कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोगों ने देखा, घरेलू उपाय से लेकर के आयुर्वेद मेडिसिन तक हम लोगों ने बात किया। आप जो है जो भी घरेलू उपाय हमने बताया 1 बाय 1 करके ट्राई कीजिए, आपको 100% रिलीफ मिलेगा। या फिर साथ में अगर आप चाहते हैं मेडिसिन लेना तो आप आयुर्वेद का ये मेडिसिन भी ले सकते हैं। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर फिर भी कोई भी कंफ्यूजन है तो प्लीज कमेंट कीजिए, मैं उसका जवाब दूंगा। और दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर ये वीडियो चले वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब होते ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोज लेकर के आता रहता हूँ जो आपके हेल्थ से रिलेटेड होगी, जो आपके जीवन को बिल्कुल सुखमय और खुशहाल बनाने में मदद करेगी। तो दोस्तों इस वीडियो में तक इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, खुशहाल रहिए और दवाओं से मुक्त होने के लिए इस चैनल के साथ बने रहिए, क्योंकि मेरा मानना है कि स्वस्थ शरीर में ही सुंदर मन का वास होता है। तब तक के लिए थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय।